intro also what the topic is expecting out of you and hum logo kitna scope rahega. So first of all, function 3 ka jo batch hai, we'll be dividing it into two. There will be some topics such as ISM code, ISPS, ये सब है जो सबके लिए common है, right? For your all of you. Second mate mate उसमें कुछ नहीं आता, it's all the same thing. And it's exactly the same thing. जो second mate answer expect कर रहा है, mates भी वही answer expect कर रहे हैं. But yes, there is some management level change of answers that will be expected from mate. So for this reason, जो mate point of view discussion होगा, hi morning Ayer. Mate point of view discussions के लिए I will put a separate batch for mates discussions because इसमें legislation aspect आता है, insurance आता है, your DL clauses, cargo carriage clauses, there are so many other things which we'll be talking about. So I will have to discuss all this with you because ये अलग से second mate की concern में नहीं आता है एक तो and mode of discussion is different. So they will be out of sync अगर मैं कुछ sense में common class में बात करूँ actually. So जो भी अपना code से related है, basics है, एकदम basics जो है Marpol हो गया, कुछ discussions है, right? Marpol annex 1, annex 2, annex 1 we've already done, annex 3, annex 4, annex 5 जो भी है, those kind of discussions we can have with everyone. That's very normal for everyone to understand. But mate level का जो आपका part है that we'll do separately, ठीक है? So regarding जैसे preparation of surveys हो गया, docking का भी condition जैसे हो गया, docking में also I will discuss in detail. So preparation up to the docking and then the docking. So preparation up to the docking is same for second mate and mate. In fact हर चीज में जैसे for example docking preparation होता है, everywhere the second mate is assisting the mate in this case. Right, for every same activity, but when actual docking comes into play, scanning of your plans, what to check, what not to check, सारी चीजें mate करेगा. So that will be a separate topic, and what formulas will come into play, what you need to answer. ठीक है? So those things, such things we'll be dividing. It is pre-decided and divided. So many things will be taken separately. So I'll request mates to be little bit more on the war foot in this particular batch because ek to divide ho jayega, do batches don't miss any of the lectures. Either aapka relate nahi hoga, nahi to topic chhut jayega. Theek hai? And mates ke liye I'll be sending always some write up back end mein. I'll be putting you guys in another group because I don't want to flood the same group with all the topics. वो शुभम एंड सेकंड मेट्स के लिए सबके लिए थोड़ा सा टैक्सिंग हो जाएगा. सो मेट्स के लिए आई विल फॉरवर्ड व्हाटएवर इज एक्स्ट्रा रीडिंग मटेरियल सेपरेटली टू यू गाइस, उसको पढ़ो एंड उस पे मैं कुछ कुछ चर्चा है बीच में, उसको कहाँ कहाँ इंक्लूड करना है, लास्ट क्वेश्चंस एंड यू विल नो वेयर टू इंक्लूड देम. ठीक है? मेट लेवल जैसे मैं पहले से बताते आ रहा हूँ, आई होप यू स्टार्टेड बाय नो, शशि एंड अमय आर न्यू. वी आर बेसिकली inculcating the process of now reading more. ठीक है? So जैसे कोई भी topic हो गया ISM से related, have the habit of just typing on Google at least amendments to ISM, latest क्या है, circular क्या है MSC का, such things. Try to investigate, read as many things you can. This is not to say कि you have to study on your own. The fact remains कि I'm going to teach you the core subject. But उससे related कोई MS notice है या कोई अगर कोई blog आता है कुछ दिखता है, at least 3 to 4 extra points to read from somewhere else. आपका थोड़ा सा उतना aptitude बढ़ेगा, वो answer में दिखना चाहिए. The guys who have just finished function two are well aware at least how we are looking at things. Function 3 में this will come more into picture. ठीक है? So उसमें guidance के तौर पे I will send some MS notices in the first week. आप लोगों MS notice पढ़ोगे and उसका एक्सप्लेनेशन आप लोग दोगे, मैं भेजूंगा आपको. यू हैव टू जस्ट एक्सप्लेन व्हाट इज इट. बेसिकली वी विल चेक हाउ यू आर समराइजिंग समथिंग, दैट इज आल्सो पार्ट ऑफ इट ना, किसी चीज को समराइज करना. सो समराइजिंग का मतलब ये नहीं होता ना कि सिर्फ इसका टाइटल सब्जेक्ट ये है, फर्स्ट पॉइंट में ये बोलता है, सेकंड पॉइंट में ये बोलता है, दैट इज नॉट समराइजिंग, दैट इज जस्ट टेलिंग व्हाट इज देयर इन दैट, है ना. सो समराइजिंग में होता है कि DG Shipping has issued an MS notice of number this with a subject this and
सर्टन प्रॉब्लम्स और इन्वॉल्विंग सो एंड सो इशू, उसके लिए डीजी शिपिंग ने ऐसा एक नया प्रोसेस निकाला है या यू नो सम काइंड ऑफ रेगुलेशन इज बीइंग ब्रॉट इन या सम असिस्टिव फॉर्म ऑफ प्रोसीजर हैज बीन ब्रॉट इन, तो उस तरीके से यू हैव टू एक्सप्लेन व्हाई दैट नोटिस वाज रिक्वायर्ड, दैट इज समराइजिंग. ठीक है, सो that particular aspect we'll check how the mate is explaining and how the second mate is explaining separately. ठीक है, तो वो एक दो बार हम लोग एक run through करेंगे, so that at least we understand how the aptitude is, and if किसी का कुछ अगर कहीं detailing required है, फिर मैं उसको अलग से I will take that person and try to take it up separately. ठीक है, clear है? Shashi and Amay, अभी ये लोग जो है बाकी दे हैव बीन डूइंग फंक्शन 2, सो दे आर ऑलरेडी इन द रिदम मोस्ट लाइकली. थोड़ा सा उनका होता है ना, आप लोग अभी सेलिंग से आए हो, थोड़ा सा वो पेस आई एम प्रीटी श्योर वो यू नो जनरेटर चालू होने में टाइम लगेगा थोड़ा, सो थोड़ा सा उसको सिंक में लाने के लिए आप लोग इनिशियली थोड़ा सा उसको ग्रूव इन करो, जाने तो एक हफ्ता सिंक इन, बट बी एट इट, दैट इज मेन. ठीक है, आई अंडरस्टैंड आप लोग सेलिंग से आए तो थोड़ा सा घर की कमिटमेंट्स रहेंगे, समथिंग समथिंग समथिंग, आई अंडरस्टैंड, बट ट्राई टू बी एट इट, डोंट टेक यू नो अपना घर का काम करके, डोंट टेक सेपरेट फ्री टाइम और व्हाटएवर, ट्राई टू यूटिलाइज एज मच पॉसिबल फॉर द क्लास, बचे हुए टाइम में आपके घर का कर लो एटलीस्ट, सो दैट वो एक फर्स्ट मॉक ओरल में आपको दिखाई देगा थोड़ा सा डिफरेंस. वी विल हैव मॉक ओरल्स टाइम एंड अगेन, तो आप लोग के पास टाइम है अभी 2 महीने का एटलीस्ट. दीज गाइज आर गोइंग टू प्रोबेबली अपीयर इन जान, सो उनका थोड़ा सा हाई पेस रहेगा, सो आई विल रिक्वेस्ट शशि एंड नामे टू बी ऑन द ऑब्जर्वेशन ऑन द फर्स्ट, लेट्स से फर्स्ट मॉक ओरल जब भी होगा, राइट. आप ऑब्जर्वेशन में रहो मेट्स के साथ, कैसा एप्टीट्यूड है, क्या अप्रोच है, हाउ दे आर ट्राइंग टू आंसर. अभी वो उनका थोड़ा ग्रोथ प्रोसेस होके आगे आए हैं थोड़ा सा, सो वट एवर दे answer you observe what is expected how it is answered, uske baad next se aap log ka shuru karenge. theek hai, that is for both of you. bas thoda sa ek yaad rakho orals mein Shashi and Amay especially you have to be at it from day one. thoda sa ho sakta hai plus minus wo starting ka, but uske baad thoda functions bhi vast hai kafi, so try to keep up the pace. theek hai, okay. Now coming to the part where we need to understand function 3 mein hai kya exactly. Lot of people have misconception ki function 3 matlab 16 smart pole, kuch codes kar lo, that is function 3, regulations uske pad lo, that is function 3. There have been misconceptions. So first of all let me tell you, function 3 mein agar aap baat karo, it is anything and everything that IMO talks about in terms of conventions and codes. ठीक है, एनीथिंग एंड एवरीथिंग का मतलब होता है, चाहे अगर सोलास में कोई कंस्ट्रक्शन का रिक्वायरमेंट हो, आई एम टेलिंग यू राइट फ्रॉम देयर, है ना, अगर सोलास में सोलास चैप्टर 2 पार्ट 1 में कोई कंस्ट्रक्शन का रिक्वायरमेंट है, राइट, एंड देयर इज अ शिप कंस्ट्रक्शन इन्वॉल्वड, लेट्स से, तो आपका नेवल आर्किटेक्चर का रिटर्न का थ्योरी पार्ट उसमें आ जाता है जो आपके उसके अंडर के पेपर्स हैं, यस और नो मेट्स. सो अदर देन दैट सेकंड मेट्स आपका स्टेबिलिटी उसमें आ जाता है. So, similarly, whatever aspect is required by SOLAS, right up till the detailed requirements or the practical purpose of execution on board, उस सारा उसमें play में आता है, ठीक है? So, we will need to understand how these things are linked and what these things actually are, ठीक है? So, I'll take you from the root as to where we have to go to, ठीक है? So, जब IMO आया था, all of you please pay attention now. I'll just brief. We'll do a lecture only till 12:30 today, and I'll brief exactly what we are learning, and I'll give an intro on IMO. Okay, Anji, bolo. Somebody asking something. Okay. So, in this particular aspect, first of all the requirements on board a ship have to be mandated by a convention. ठीक है, मैं आप लोग को इधर से और उधर से लेके आ रहा हूँ, सो ट्राई टू रिलेट दो स्ट्रिंग्स इन योर माइंड. ठीक है, आई एम नॉट रनिंग हियर एंड देयर,
जिसको जैसे समझ में आएगा वहां से लिंक पकड़ के समझना चालू करो। मैं दो तीन जगह से ट्राई करूंगा, डोंट वरी, आपका मिस नहीं होगा किसी का कुछ भी। सो व्हेनेवर ऑन बोर्ड अ शिप यू हैव अ रिक्वायरमेंट, किसी भी रिक्वायरमेंट को प्ले में लाने के लिए यू नीड टू अंडरस्टैंड कि इट इज मैंडेटेड बाय सम रिक्वायरमेंट। ठीक है, आपके शिप पे एवरी सिंगल कॉर्नर एंगल या जो भी एक पर्टिकुलर सेक्शन लगाया गया है और एनीथिंग दैट यू आर डूइंग एज अ प्रोसीजर दैट हैज बीन मैंडेटेड बाय अ रिक्वायरमेंट। व्हेन आई से मैंडेटेड एंड आपका ऑब्लिगेशन, इसमें फर्क क्या होता है? मैंडेटरी मतलब वो करना जरूरी है, होना जरूरी है, राइट? ऑब्लिगेशन मतलब आपका उसके प्रति क्या कनेक्शन है, क्या व्हाई यू आर सपोज टू डू इट, राइट? सो व्हेन वी टॉक अबाउट फंक्शन थ्री, ऑल द रिक्वायरमेंट्स आर स्पेसिफिकली मैंडेटेड बाय आईएमओ। नाउ व्हाई आईएमओ? आईएमओ वाज, क्या है आईएमओ? इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन। हाँ, इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन। वेयर इज द सेक्रेटेरिएट? एनीबॉडी? जेनीवा? नो, कॉमन मिस्टेक हुआ है यार। सेक्रेटेरिएट सिट्स इन, नो, ठीक है मैं करूंगा उसको बाद में, डोंट वरी। सेक्रेटेरिएट सिट्स इन लंदन, ठीक है। सो जेनसेक जो है उसका आईएमओ का, ही सिट्स इन लंदन, ठीक है। सो एनीवे, सो द आईएमओ हैड टू बी सेट अप बिकॉज जब भी आपको एक कंट्रीज के बारे में बात करते हो, कंट्रीज हैव टू बी लिंक्ड समहाउ, ऑल कंट्रीज हैव टू एक्सेप्ट समथिंग ऑन अ ग्लोबल लेवल, करेक्ट? तो हर एक कंट्री की अपनी नेशनल रिक्वायरमेंट हो सकती है। व्हाई ही विल पुट हिज रिक्वायरमेंट ग्लोबली, राइट? व्हाई ही विल गो ग्लोबल विद हिज रिक्वायरमेंट्स? बोलेगा मैं अपने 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 देश को संभालू, अपने एरिया को संभालू, व्हाई शुड आई लुक इनटू ग्लोबल इंटरेस्ट? जो डेवलपिंग नेशन होता है वो यही सोचता है, ग्लोबल इंटरेस्ट वही बनाता है जो डेवलप्ड नेशन होता है, वो दूसरों के अफेयर्स में घुसने की कोशिश करता है। कौन करता है? यूएस करता है ना। They are interested in all the affairs. Why? Because they are a developed nation and they feel the urge to control the things that are happening around them. Or why do they do it? Because they feel somehow it will impact their growth or impact their presence. Correct? So, or to show a state of power. Okay, that's a different story. So, any developing nation for that matter, क्या करेगा? अपना interest पहले देखेगा. Developing है वो, उसको अपना सोच समझ काबिलियत लिमिट में है, रिसोर्सेस लिमिट में है, जो भी है। अंडर डेवलप्ड सर्वाइव करने की कोशिश करेगा। दिस इज हाउ द सिस्टम वर्क्स, राइट? सो नोबडी इज गोइंग टू कंट्रीब्यूट टू अ ग्लोबल लेवल बिकॉज़ एवरीवन हैव देयर ओन प्रॉब्लम्स एंड इंटरेस्ट, करेक्ट? सो आईएमओ जैसा एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म सेट करना जरूरी था वेयर आईएमओ में यू हैव मेंबर स्टेट्स, ठीक है। आईएमओ में आपका मेंबर स्टेट्स होता है, उसका एक काउंसिल होता है, एंड अंडर आईएमओ काउंसिल एंड असेंबली इज द हेड, ठीक है। आई विल कम टू द स्ट्रक्चर टुमारो। असेंबली इज द हेड, काउंसिल उसके नीचे आता है। नाउ अभी के लिए खाली सुन लो गाइस, लिखने की जरूरत नहीं, कल टुमारो विल डू दैट स्ट्रक्चर एंड एवरीथिंग। सो असेंबली काउंसिल नीचे आता है, ठीक है। नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट दिस, all the members yani all your states or countries are members of this particular IMO, theek hai। so regarding any type of maritime requirements, regarding any maritime requirements or any maritime interest ka matlab kya hai, kahin pe ballast ka problem hai, kahin pe kuch problem hai, safety se related, navigation se related, cargo se related, container se related, there are so many factors, pollution se related, so on। so when you have any and every requirement required under the marine or maritime related issues, this has to be discussed on a global platform like IMO, jahan pe all the member states can agree to a conclusion and pass something known as a resolution, circular or any kind of requirement, correct? minimum requirement, taki us pe sab global level pe agree kar sake ki हाँ भैया हम सब यही करेंगे। इफ एवरीवन एग्रीज टू इट, इट गोज इनटू फोर्स एंड इट इज लीगली एक्सेप्टेड। नाउ व्हाई एंड हाउ इट इज लीगली एक्सेप्टेड, इसको बोलते हैं कन्वेंशन, ठीक है।
व्हाई अ कन्वेंशन और व्हाट इज अ कन्वेंशन। इंडिया पाकिस्तान के बीच में कौन सी ट्रीटी है? पीस ट्रीटी है, राइट? वी हैव, सो इट इज अ पीस ट्रीटी बिटवीन द टू नेशन, सो इट्स अ बायलैटरल ट्रीटी, करेक्ट? बायलैटरल टॉक्स सुना होगा ना, दो नेशंस के बीच में बायलैटरल टॉक्स होते हैं। सो यू हैव बायलैटरल टॉक्स और बायलैटरल ट्रीटीज। ट्रीटी का अर्थ क्या होता है? इट इज अ कंक्लूसिव डॉक्यूमेंटेशन बिटवीन द टू दैट बोथ द पार्टीज हैव शुक ऑन और एग्रीड दैट दे विल नॉट वायलेट दीज पर्टिकुलर कंडीशन, करेक्ट? ये ट्रीटी है, बेसिक ट्रीटी होती है। सो when you talk about all the countries agreeing on a treaty, that will be known as multilateral treaty, correct? Bilateral to do ka ho gaya, multilateral treaty whenever it is signed upon by various nations and recognized on a global platform like IMO, this is known as a convention. लिखना है तो लिख लो, व्हाट इज अ कन्वेंशन? इट इज अ मल्टीलैटरल ट्रीटी, इट इज अ मल्टीलैटरल ट्रीटी बिटवीन द स्टेट्स कॉमा That is agreed upon comma by all the states formally comma on a global platform like IMO, on a global platform like IMO, that is called a convention, or is called a convention. इसके नीचे एक और लाइन लिखो, when a convention is in force, comma, All the states are legally bound to it. Now, what is a classic example of a convention? SULAS, Marpol. Yes, sir. So, aap log ke SOLAS, MARPOL, now you know why they are mandated, because something like SOLAS, it is a multilateral treaty agreed by upon all the states and everyone is legally bound to it because it is in force. ठीक है? So, जब भी हमको एक convention पढ़ते हैं या convention को देखते हैं, whenever we say convention, it is by itself legally bound and all states are bound to it. Yes or no? So you cannot violate any convention because you are also a seafarer coming under a particular convention, right? Or member of state. And you are a citizen of any member of the state, basically. So you are basically जो आपके IMO का member है, उसके आप citizen भी हो. So any which ways, when it is in force, all are legally bound to it. So we are legally bound to complying or applying SOLAS because it has been signed upon by all the member states and formally accepted. Okay? Convention will give all the detailed requirements, basic requirements that have been or that are being required by a ship or on a ship. Okay? So कन्वेंशन हमेशा बेसिक रिक्वायरमेंट्स की बात करेगा, इट विल नेवर टॉक अबाउट एनी ऑफ द डिटेल्स। इफ एनी कन्वेंशन रिक्वायर्स एनी काइंड ऑफ डिटेल्स, आपका एक कन्वेंशन से कोड पैदा होता है।
whenever there is a detailed requirement under any code. For example, कोई दे सकता है, हमने बहुत किया है old students, 1676. 1676 में क्या था? Grain code. हाँ, grain code है तुम्हारा. IMC code. IMSBC, IBC. ISM code. ISM is chapter 9, ठीक है. तो IMDG आया था उसमें, right? So all these codes were mentioned in the convention SOLAS, correct na? SOLAS convention ne ek regulation dala tha ki all the provisions of the code shall be treated as mandatory or shall be complied with, correct? Shall be complied with or shall be treated as mandatory. Jab aise bolta hai, automatically it becomes a mandatory code. ठीक है, एंड कोड क्या करता है? इट गिव्स डिटेल रिक्वायरमेंट्स टू एनी रिक्वायरमेंट्स ऑफ द सोलास, है ना? कोड बेसिकली गिव्स डिटेल रिक्वायरमेंट्स टू एनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ अ कन्वेंशन एंड इट इज मैंडेटरी और नॉन मैंडेटरी. अगर मैंडेटरी कैसे मालूम पड़ेगा? इफ इट इज कमिंग अंडर एनी कन्वेंशन. नॉन मैंडेटरी कब होगा? व्हेन इट इज नॉट कमिंग अंडर एनी कन्वेंशन, करेक्ट है? इज इट क्लियर ऑल ऑफ यू? एनी कोड विल बी मैंडेटरी ओनली इफ इट इज कमिंग अंडर कन्वेंशन. इट विल बी नॉन मैंडेटरी इफ इट इज नॉट कमिंग अंडर So whenever आपको अगर कोई कोड चेक करना है, आप क्या करोगे? पहले फाइंड आउट करोगे कौन से कन्वेंशन के अंडर आता है. Yes or no? That is how your approach will be. Whenever you come across any code now, भैया किसके अंडर आता है पहले चेक करो. You can do online, आजकल तो online easy हो गया. You can check कौन से कन्वेंशन के अंडर है. If it's not coming under any convention, probably it is a non-mandatory code. आपके लाइफ में और कोड्स बहुत आएंगे आगे, naturally. This is a process you should be aware of. Exam is only not the criteria. So, आगे चल के पहले कोई भी कोड सामने आता है, देखो पहले कौन सा है. सोलास है तो हर एक या कोई भी कन्वेंशन है, हर एक उसके अंदर का जो रिक्वायरमेंट है कोड के अंदर का, दैट इज मैंडेटरी. यू हैव टू कम्प्लाई विद इट. इफ यू आर नॉट इन कम्प्लायंस ऑफ अ पर्टिकुलर कोड, समथिंग लाइक IMSBC और IBC और IMDG, यू आर एक्चुअली वायलेटिंग सोलास. यस और नो? Because SOLAS ने बोला था कि all the provisions shall be treated as mandatory. समझ में आ रहा है? Clear for all? Okay. So that was with code and convention. Now, जब IMO आप लोग तक कैसे पहुंचता है? Anybody can tell me? How does IMO reach you as a seafarer on board so that aap sari cheeze uske requirements ship par execute kar sako. IMO aap tak kaise pahunchta hai? Simple sawal hai. Public SMS. SMS is by the company. SMS by convention and signed by conventions and this. Very correct. To usko hum kya bol sakte hain? Aur kya hai conventions ke alawa? Aapke paas codes hain. और कुछ है? Details of the code. और anything other than convention and code? Notices. Texts and appendix. That can be auxiliary to any convention or a code, ना? वो तो add on होता है, annexes और appendix. सोचो और क्या है जो आप लोग फॉर्मली उसको या मैंडेटरी मान सकते हो किसी चीज को या किसी IMO का इंस्ट्रक्शन मान सकते हो? क्लास रिक्वायरमेंट. आप क्लास इज डिफरेंट ना, क्लास इज सेपरेट एनजीओ. आपके कन्वेंशंस हैं, आपके प्रोटोकॉल्स हैं, आपके अमेंडमेंट्स हैं. यस और नो? आपके कोड्स हैं, आपके रेजोल्यूशंस हैं. ये पांच चीज जो मैंने बताया, दीज आर नोन एज
IMO instruments, ठीक है, नीचे लिख लो कहीं पे IMO instruments, आपको पूछ सकता है what are the instruments of IMO या how does IMO reach you as a seafarer or how do you execute the requirements of the IMO, correct no? So पहला आएगा convention, दूसरा protocol, तीसरा amendment, चौथा codes and fifth is resolutions. कोड के बाद लास्ट वाला क्या बताया था? ठीक है, रेजुलेशंस, फिफ्थ नंबर इज रेजुलेशंस. अब कन्वेंशन आप लोग को मालूम है क्या है, फर्स्टली करेक्ट? यस. कोई भी कन्वेंशन आता है गाइस, प्लीज रिमेंबर दिस वेरी केयरफुली, मैं एक बार बता रहा हूँ दिस फर्स्ट थिंग. जब भी आप एग्जाम में कोई भी कन्वेंशन का नाम लो, डोंट फॉरगेट दिस एवर. एक तो आपको पूरा नाम लेना है उसका, नहीं मालूम है IMO की साइट पे जाके नाम पता करो पूरा क्या है. हैव दिस हैबिट. प्लीज डोंट रीड एनीथिंग एज सोलास, आरओआर. आरओआर का क्या है, चलो बताओ व्हाट इज आरओआर कन्वेंशन का आपका नाम क्या है, बताओ पूरा. इंटरनेशनल रेगुलेशन फॉर प्रिवेंटिंग कोलिजंस एट सी, पूरा नाम 1972. यू आर सपोज्ड टू कोट द ईयर आल्सो, दैट इज व्हाट आई मेंट. जब भी आप कोई भी कन्वेंशन का नाम खोलो कहीं भी देखो, उसके आगे कॉमा डाल के एक साल लिखा होता है, ठीक है, दैट इज ईयर ऑफ एडॉप्शन. कन्वेंशन के आगे देयर इज अ ईयर ऑफ एडॉप्शन. सो हैव द हैबिट ऑफ कोटिंग द एंटायर नेम. हमने सीएससी का नाम लिया था, व्हाट वाज सीएससी, सीएससी क्या था, इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर सेफ कंटेनर, सेफ कैरिज ऑफ कंटेनर्स, सेफ कंटेनर्स कॉमा आगे वो सर्वेयर वही सुनना चाहता है, फ्रैंकली स्पीकिंग. आगे क्या बोलोगे तुम, और तुम रुक जाते हो, उसका सर्वेयर समझ जाता है कि तुमने आधा पढ़ा या नहीं पता, सिंपल. समझ में आ रहा है? 1972 व्हेन यू से राइट इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर सेफ कंटेनर 1972, दिस इज हाउ वी से इट, मारपोल 73 78. सर्वेयर का सवाल भी होता है अगर आप किसी के पास्ट क्वेश्चंस खोल के देखो, है ना, आप देखोगे उसमें लिखा होता है व्हाट इज मारपोल 73 78, सर्वेयर का क्वेश्चन था. In fact, if you hear any survey, he'll also ask you what do you understand by Marpol 7378. The idea behind naming the conventions in this manner was to understand uska year of adoption, and that is very important. Equal to the name, literally. ठीक है? So convention के आगे जो साल है, that is year of adoption. Please try to memorize from day one. It will take some time, I understand. नंबर्स ईयर्स बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है स्टार्टिंग के लिए, बट मैंने आपको रेमेडी बताई थी उसकी, शशि एंड अमे. द ओनली रेमेडी क्या है उसके लिए, मैंने सबको बता रखा है यहाँ पे. जब भी चाय पीने बैठते हो, कॉफी पीने बैठते हो, इफ यू आर सिटिंग आइडल फॉर इवन 5-10 मिनट्स, यू कैन पुल आउट अ पीस ऑफ पेपर, एक पेन लो एंड जस्ट स्टार्ट राइटिंग डाउन द नेम ऑफ द कन्वेंशन एंड उसके आगे का साल. देखो कितना याद आता है बैठे बैठे. सोलास क्या है, मारपोल क्या है, सीएमसी क्या है, फंड क्या है, सप्लीमेंट. सो जस्ट गो ऑन लाइक दैट, ठीक है. सो उस तरीके से नाम लिखते जाओ, हांगकांग कन्वेंशन क्या है, बैलिस्ट क्या है, यू जस्ट गो ऑन एंड कीप राइटिंग उसके आगे का साल कितना याद आ रहा है, ठीक है. मेट लेवल इट इज एक्सपेक्टेड, नोबडी इज गोइंग टू आस्क यू पता है कि नहीं, दे माइट आस्क सेकंड मेट डू यू नो व्हाट दैट ईयर स्टैंड्स फॉर, समझ में आ रहा है. बट मेट कैंडिडेट को वो एक्सपेक्ट करेगा कि तुम बोलो विदाउट इवन आस्किंग. So, mate के लिए no option. Second mate, as much as possible, try to recall and remember. हर convention के आगे साल, और जिनको doubt है कहीं भी कोई भी convention के नाम में,
यू कैन ऑन योर ओन गो टू आईएमओ वेबसाइट या जस्ट उसका नाम टाइप करो, आईएमओ की लिंक मिलेगी डायरेक्टली, आपको उसका नाम और ईयर दिखेगा, ठीक है? ऑलराइट, सो दैट वाज इट. एज आई सेड, कन्वेंशन के आगे जो साल होता है दैट इज ईयर ऑफ एडॉप्शन, ठीक है? प्लीज मेक दिस अ पॉइंट ऑफ लर्निंग फ्रॉम नाउ ऑन. एंड आप लोग जहां भी कन्वेंशन का नाम लोगे मॉक ओरल्स में, प्लीज ट्राई टू कोट द ईयर, ठीक है? ऑलराइट, नेक्स्ट, व्हाट कैन बी अ प्रोटोकॉल? Protocol is whenever there is a major change to the existing face of the convention. Protocol is any major change to the existing face of the convention. Face of the existing convention. Yes. Face, हाँ, face. थोड़ा. हाँ, comma. It may change the meaning or interpretation of the convention. It may change the meaning or interpretation of the convention. Clear? So in this again classic example जो surveyor लोग पूछते भी हैं, specially second mates को पूछते हैं, mates को इतना नहीं पूछा है, but मालूम होना जरूरी है. Marpol 73-78. When you say Marpol 73-78, 73 was year of adoption, 78 was year of protocol. So, हमेशा याद रखना, कोई भी convention के अगर एक या दो साल लिखे हैं, the first one being the year of adoption, subsequent years will be always be year of protocols, year of adoption of protocols. ठीक है? Year of adoption पहला आता है the original convention, then slash mark 73-78, right? That is year of adoption of the protocol. उसके आगे एक और आएगा तो protocol, protocol, protocol. Enforce का date कभी नहीं होता आगे, ठीक है? It is always the convention, adoption and protocol. Clear? Next is the amendment. Amendment क्या है? Minor changes to the existing convention. Minor changes to the existing convention without changing the original meaning of the convention. Without changing the original meaning of the convention. कभी अमेंडमेंट बोल दिया तो इट कैन बी कन्वेंशन एंड प्रोटोकॉल टुगेदर ना, आफ्टर प्रोटोकॉल भी अमेंडमेंट किसी का भी हो सकता है. जैसे तुम्हारा कोई कन्वेंशन बनता है उसको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए प्रोटोकॉल आ सकता है रिकंस्ट्रक्शन फेज के लिए. बट अगर कोई प्रोटोकॉल में छोटा मोटा चेंजेस करना है, स्टेटमेंट्स ऐड करना है या जो भी है, तो अमेंडमेंट आता है. दैट कैन बी टू एनी प्रोटोकॉल और द ओरिजिनल कन्वेंशन ऑफ कोर्स. ठीक है, कोड्स आप लोग को पता है. Codes are basically providing detailed requirements under a existing convention or pertaining to a basic requirement, correct? Under a convention. They may be mandatory or non-mandatory. And resolutions are guidelines provided by the IMO. Resolutions are guidelines provided by the IMO.
रिजर्वेशन का कुछ एग्जांपल है क्या? जैसे कि बहुत आएंगे पूरे पूरा फंक्शन 3 में रेजोल्यूशंस ही आएगा. इट विल बी रिटन एज, अच्छा तुम वैसे पूछ रहे हो, तो इट विल बी रिटन एज ए समथिंग नंबर ब्रैकेट में नंबर, जहां पे ए स्टैंड्स फॉर असेंबली. This number is the serial number of the resolution, and this number is known as the session under which it was adopted. So, function 3 में there are plenty of resolutions to be bi-hearted. हर एक आपके procedure के लिए guys, हर shift के लिए the IMO has brought out guidelines which you are supposed to adapt for your own benefit. But they are not mandatory. They are guidelines. जब सर के ऊपर पानी आ जाता है कि मान लो, जैसे आपको एग्जाम्पल देता हूँ, देर इज अ रेजोल्यूशन अंडर IMO which talks about firing or launching of portable fire extinguishers every fire drill, so that within a period of 5 years आपके सारे extinguishers are recharged and tested. Correct? Makes sense also, logically. But financially not viable. Correct? Practically not viable. Pehla DCP launch karoge, pura jahaz saaf karte karte nani aa jayegi. Correct? So, in practical aspect, it is very good. But, practically to do it, actually, cannot be executed, or I think and I'm sure nobody is doing it. Correct? आप लोग खाली वो annuals में सारे check करते हो एक साथ, क्या करवाते हो services बाहर से जो भी आजकल जैसे चल रहा है trend, and then they are only kept in the location and inspected. That's it. So nobody is, so जब IMO को need feel होगी depending on the number of incidents that you know people could not launch the extinguishing medium, शायद उसको क्या करेंगे, ये जो resolution जो मैं बता रहा हूँ fire extinguisher का, उसको सोलास में या कहीं पे training के अंडर mandatory requirement बना देंगे, फिर तुमको करना पड़ेगा उसको. समझ में आ रहा है? अभी तो guideline के तौर पे है, जो आप लोगों ने, I don't know if you have heard that Felicity is Roro carrier का जो fire हुआ था, anybody aware? वो सारे power shoddies, जितने बड़े बड़े ब्रांड्स की गाड़ियां थी सब थी उसमें, वो सारे एक साथ जल गए बिकॉज ऑफ सम ईवी और हाइब्रिड व्हीकल्स बैटरीज दैट कॉट फायर. सो व्हाट हैपेंड देयर वाज द इन्वेस्टिगेशन, इट वाज फाउंड कि लॉन्चिंग ऑफ द CO2 फायर सप्रेशन नहीं हो पाया. अब वो सिस्टम खराब था या क्रू नेग्लिजेंस था, the terminology indicated was purely crew negligence. कोई इसको launch नहीं कर पाया. So in and all, जहाँ पे इसे कहीं भी IMB or any of these studies में जहाँ पे case studies होते हैं, whenever there are all these trends that are developing in the industry, जब ऐसे repetitive trends देखने को मिलेंगे, that is when these discussions go to IMO. फिर सारे memberships बैठ के बात करते हैं, भैया ये सब यही कर रहे हैं कांड, है ना? वेस्ट ने भी किया, सेंट्रल ने भी यही किया, ईस्ट ने भी यही किया, साउथ चाइना सी में भी यही हुआ है ना, अटलांटिक में यही हुआ. सो इफ दे डिस्कस ओवरऑल की दी ओरिजिनल इशू वाज द सेम, देन वो आपस में डिस्कशन करके उसका एक आइदर गाइडलाइन आएगा, नहीं तो एक अमेंडमेंट के तौर पे मैंडेटरी रिक्वायरमेंट आ जाएगा अंडर द एग्जिस्टिंग कन्वेंशन. समझ में आ रहा है? लूप होल समझ में आया सबको? I think हमें को यही चाहिए था example के तौर पे. Yes sir. So resolution if comes under amendment, then it only in mandatory. Otherwise it's not mandatory. Resolution is completely separate. Resolution yes. amendment का कोई लेने देना नहीं है. Resolution is like a separate circular, है ना? A something something something. वैसा है. But जब तुम्हारा amendment आता है, वो for example कोई जैसे code का amendment आता है, कोई convention का amendment आता है, तो वो under MSC circular तुम्हारा बकायदे proper amendments to SULAS, amendment to MARPOL ऐसे करके आएगा बाय एमएससी और एमईपीसी, वो कमेटी से आएगा एंड इट विल कम एज अ अमेंडमेंट टू द एग्जिस्टिंग कन्वेंशन.
तो वो उस कन्वेंशन में आप करते ना वो प्रिंट आउट लेके पब्लिकेशन में डाल दो पीछे. हाँ दैट इज योर एक्चुअल अमेंडमेंट. तो वो मैंडेटरी हो जाएगा उस टाइम. सो मोस्ट लाइकली 16 चैप्टर 300 ड्रिल्स वो उसमें डाल देगा. लॉन्चिंग ऑफ फायर फाइटिंग अप्लायंसेस अमेंडमेंट हो गया ना मैंडेटरी. शांति से फिर वो आ जाएगा आपके ऑफिस का सर्कुलर वहां से एसएमएस में आ जाएगा नया नया वो कि चेंज योर प्रोसीजर ऑन बोर्ड. ट्रेनिंग मैनुअल में चेंज करो कि आपको हर ड्रिल में अभी फायर एक्सटिंग्विशर लॉन्च करना है. दिस इज हाउ इट विल गो. सो द रिजोल्यूशन ऑलवेज नॉन मैंडेटरी. या इट इज अ गाइडलाइन. नॉन है ना गाइडलाइन. उसका डेफिनेशन ही गाइडलाइन है. सो हमेशा आप लोग एडवांटेज में कब रहते हो ऑन बोर्ड when you follow the guidelines. और हम लोग कोई गाइडलाइन नहीं खोलता है. all of you what you are doing आप लोग सब SMS को पकड़ के चलते हो. करेक्ट है. SMS is only safety pollution prevention primary. करेक्ट. एंड लास्टली कमर्शियली और बजट वाइज वायबल टू द कंपनी. इसी पे आपका SMS बनाया हुआ है. उससे ज्यादा कभी करने को नहीं भूलेगा आपको. ठीक है. उसके बाद सुपरिटेंडेंट का कॉल आता है. किसने बोला करने के लिए नहीं मिलेगा ये स्पेयर्स में. दैट्स व्हाट इट इज नो फाइनली. सो द फैक्ट रिमेन्स आप लोग को अगर स्मूथ ऑपरेशन एज अ मेट करना है ऑन बोर्ड हैव द हैबिट ऑफ डूइंग R&D ऑन IMO के रेजोल्यूशन से गाइडलाइंस क्या है. ठीक है. अब मैं ये नहीं बोलता हूँ कि हर चीज तुम गाइडलाइन में लिखी तो उसका स्पेयर्स ऑर्डर करना चालू करो. सुपरिटेंडेंट तुम्हारे सर पे चढ़ जाएगा. You have to adopt as many as procedures that are recommended by the IMO and that are those are all good for you basically. हम लोग उसमें जाते नहीं because sometimes it may be outside the scope of the owner in terms of cost. पर तुम्हारे लिए नहीं है. तुम COC होल्डर हो है ना. तुम बनिया नहीं हो. तुम COC होल्डर हो. So you have the authority to execute that. ठीक है. The owner has appointed you on board for safe operation of the ship. तुम्हारे पास authority है. समझ में आ रहा है. You cannot breach that, but you can always excel in that, ना? वो तो तुम्हारा काम है ना. You cannot breach your authority, but you can always excel in. इसको हमेशा याद रखो. So guidelines पढ़ के उसको execute करना will be a more wiser option. ठीक है. वो आप लोग का operation smooth रहता है हर चीज में. So, if you are, let's say, research, doing something research on fatigue, to guidelines on fatigue by IMO करके type करो. Yeah, if you are doing some research on, तो कभी-कभी क्या होता है, worker restarts को कुछ एक model दिया होता है. How to keep in control, how to plan. You can read that. तो कुछ management में तुमको अगर technique कुछ नहीं मिल गई, why not execute it? तुम्हारा management अच्छा रहेगा ना, ship पे, as a mate. Or even as a second mate, if you are able to self-manage your team on bridge. Okay? So, self-management is nothing like it. Your mate ka ek bojh halka ho jata hai. Samajh mein aa raha hai aap log ko? Agar aap bridge ke watches ya jo bhi hai, worker star ke hisab se koi ek plan bana ke mate ko de do. Mate khali usko check karke bolega, haan sahi banaye bhai, tu hi kar le. Hai na? Next time bolega, tu hi bana le. It is DRM, part of your DRM. But, you can be assisting to the mate in this manner presently till you become mate. So again that works on how you read your stuff. Theek hai. Okay. So that was it regarding your IMO instruments. IMO instruments ka jo execution hai uska zimma aap pe rehta hai because these are instruments of IMO. Theek hai. Mujhe ek baat batao jab aap Europe mein jaate ho aapka PSC on board aata hai. वहां का जो है PSC आता है आपका चेक करता है कि लाइफ बॉय दिखाओ ये दिखाओ वो दिखाओ है ना लाइफ बोट दिखाओ XYZ सर्टिफिकेट दिखाओ. प्रोबेबली ही माइट फाइंड टू थ्री सीरियस डेफिशिएंसीज एंड यू आर एनीवेज रनिंग इन फियर की एंटवर्प या एम्स्टरडम वाला PSC साला सब कुछ चेक कर रहा है ना. पेरिस MOU. आई विल कम टू ऑल द डिस्कशन डोंट वरी व्हाट इज इट. मान लो PSC चलो वो बाकी सब छोड़ दो डिटेल्स. PSC आया है एंड you are wondering wo kya dekhega and he has seen a lot of deficiencies. Tumko mil gaye deficiencies, tumhara bamboo lag gaya wahan se jahaz nikal gaya somehow. Ab tum aa gaye Africa
वही जहाज अफ्रीका में आता है जीरो डेफिशिएंसीज, जहाज इज फुल्ली इन ऑर्डर. देयर इज सम लूपहोल ना, व्हाट इज द लूपहोल? एमओयू में होगा सर प्रोसीजर. एमओयू, एमओयू छोड़ दो, पीएसटी के बारे में बात करो या कंट्री के बारे में बात करो, क्या हो सकता है, व्हाट इज द लूपहोल? Standardization of the surveyor. Okay. Enforce नहीं कर रहे हैं policy. So loophole क्या है उसमें? That is of course that is understood now. Maybe training and all aspects of the surveyor. ठीक है. Fair enough. और the proper following the guidelines. Imposing the IMO by the IMO to the surveyor, and they are not following. So there is something known as implementing the IMO instruments. So implementation of IMO instruments की जब बात आती है, उसका जिम्मा आप पे भी है और PSC पे भी है. That is how the vessels remain safe in the water, है ना? अगर आपका यहाँ से अफ्रीका से PSC उसको zero deficiency देगा, वो तो सारा unsafe या अनसीवर्दी शिप को लेके घूमता रहेगा, नोबडी इज गोइंग टू चेक, बट वो शिप सिर्फ यूरोप जाएगा तो चेक होगा. सो दैट गिव्स अ लॉट ऑफ प्रोबेबिलिटी सिचुएशन की देयर कुड बी अ लॉट ऑफ अनसेफ शिप्स, यस और नो? दिस इज बिकॉज ऑफ लैक ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन इन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ आईएमओ इंस्ट्रूमेंट. समझ में आ रहा है? इसीलिए इसको लेके दे ब्रॉट इन समथिंग नोन एज द ट्रिपल आई कोड. किसी ने सुना है इसके बारे में? ट्रिपल आई कोड इज इम्प्लीमेंटेशन ऑफ आईएमओ इंस्ट्रूमेंट्स. आई विल रिक्वेस्ट टुडे ऑल ऑफ यू रीड अक्रॉस, एक तीर से दो निशान के लिए बोल रहा हूँ, ऑल ऑफ यू रीड अक्रॉस योर आरओआर रूल नंबर 39, 40, 41. है ना कुछ नया कुछ पीछे? हाँ, पार्ट एफ वेरिफिकेशन, ये वो वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस. ठीक है, सो व्हाट इज दिस? बेसिकली द आईएमओ हैज सेट अप नाउ कोड फॉर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ आईएमओ इंस्ट्रूमेंट्स जहां पे स्टेट का ऑडिट होता है. समझ में आ रहा है? आपका नहीं, जहां स्टेट का ऑडिट होता है to keep a check if they are implementing the IMO instruments. समझ में आ रहा है? अब चाबी आपको नहीं लग रही है, सिर्फ चाबी वहां भी लग रही है, जोर से लग रही है अभी चाबी. So now, जब उनका audit होता है, और ये audit कौन facilitate करता है? General Secretary of IMO. ठीक है? This is known as a audit scheme facilitated by General Secretary of IMO. तो वो क्या करता है, वो वहां से ये जो अब स्टेट्स बहुत सारे हैं, सारे कंट्रीज है ना, उनको खुद से ये फैसिलिटेट करना. जैसे अगर इंडिया है, मान लो इंडिया डीजी शिपिंग हैज टू फैसिलिटेट द ऑडिट बाय टेलिंग आईएमओ दैट वी आर रेडी फॉर एन ऑडिट इन जनवरी 2023. समझ में आ रहा है? आफ्टर 15 जैन वी आर रेडी फॉर अ ऑडिट. द मेंबर स्टेट हैज टू फैसिलिटेट द ऑडिट टुवर्ड्स द आईएमओ. Then under the jurisdiction or under the control of General Secretary of IMO, ये audit होगा India का, DG Shipping का, कि what India is doing for implementation of IMO instruments, III, under the III code. This is known as, ये जो process है, this is known as verification of compliance. समझ में आ रहा है? तो naturally जब पुलिस वाले को चाबी लग रही है तो आपको डबल चाबी लगाएगा वो, यस और नो? दैट इज व्हाई इफ यू सडनली सी इन सम ऑफ द पोर्ट्स दैट पीएससी इज गोइंग वाइल्ड एंड बर्सर्क ऑन यू बिकॉज उनको पीछे से कोई चाबी लगा रहा है अभी. अरे यहाँ पे हम पहले आते थे, यहाँ पे तो कोई पूछता भी नहीं था, अभी देखो साला कैसे पीछे पड़ गए हैं, हाथ धो के डेफिशिएंसीज निकाल रहे हैं, पेपर बना रहे हैं. Because of this reason, verification of compliance. So every convention has to facilitate a
वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस. अगर आप ROR का पार्ट एफ खोलोगे आपको वहां पे वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस मिलेगा. आपको मारपोल एनेक्स 1 का लास्ट पार्ट खोलोगे उसमें वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस मिलेगा. एनेक्स 2 में मिलेगा, एनेक्स 3 में मिलेगा, एनेक्स 4 में, 5 में, 6 में. एवरी कन्वेंशन लाइक दिस हैज अ पार्ट फॉर वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस बिकॉज एवरी कन्वेंशन हैज टू फैसिलिटेट दैट. हरी बात समझ में? हर एक कन्वेंशन के अंडर, बिकॉज वो अपने आप में क्या है, IMO instrument है, yes or no? So implementation of IMO instrument, every convention has to facilitate that, correct? That means आप हर member state को IMO check करेगा under every convention. लग गई ना लंका उसकी, और उसके बाद तुम्हारी naturally, तो last में seafarer आएगा ही, clear है? All of you. So sir ये requirement तो हर convention के अंडर आ रही है. Yes. तो ये जो कोड है ये कौन से कन्वेंशन के अंदर आएगा? सबके अंदर तो नहीं आएगा. No, this particular it's an individual code set up by the IMO and it is required by a resolution A1077 if I'm not wrong. वो करते हैं इसको बाद में. We'll do it separately. मुझे खाली प्रोसेस समझाना था कि how the triple मतलब IMO instruments क्या होता है जो तुमको execute करना है और triple I code से वो वहां से घूम के आता है. मतलब it's covered from both ends. That is what I was trying to explain first. आप लोगों को खाली मालूम होना चाहिए triple I code है क्या. And surveyors are interested to check your only ROR part F. Many of them are asking. So जो मैंने explain किया वो उसी भाषा में rule number 39, 40, 41 में लिखा हुआ है. I'll request all of you just see. जिनके पास नहीं है ऑनलाइन ROR part F टाइप करो, PDF मिल जाएगा. ठीक है? That is available freely for a convention. I'll request all of you read about implementing IMO instruments and उसी में है वो verification of compliance. उसका descriptive format पढ़ना, उसको रटने का जरूरत नहीं है. 39, 40, 41. आप लोगों को मालूम होना चाहिए 39 का नाम क्या है, 40 का नाम क्या है, 41 का नाम क्या है, उसमें क्या लिखा है. That's all. You can explain it in your own very words. But उसका gist जो है मैंने समझा दिया. That the member state has to facilitate the audit towards the general secretary of IMO. General secretary of IMO is the in charge or the head of the audit scheme. ठीक है? Conduct the audits or will get the audits completed. ठीक है? This is for verification of compliance. Very, very important. समझ में आया? First of all, IMO instruments, IMO क्या है, कहां से आता है, and the why things are mandated, how it is reaching you through IMO instruments, and finally, there is something known as implementation of IMO instruments, triple I code. ठीक है? कल हम लोग चर्चा करेंगे on fact that on a vessel how these things are related. ठीक है? एक vessel के owner से लेके who's the owner, who's the classification society, how the insurance comes into play, who's there, what is there, थोड़ा सा इस बात को हम लोग एक diagrammatic format में देखेंगे. ठीक है? ठीक है. एनी डाउट्स, एनी कंसर्न्स पूछो. तो कन्वर्शन के पहले ट्रीटी होता है ना? नहीं, एनी मल्टीलैटरल ट्रीटी इज अ कन्वेंशन व्हेन इट इज साइंड ऑन अ आईएमओ प्लेटफॉर्म. सो वो ट्रीटी पहले बनती है, मतलब ट्रीटी तुम्हारी होती है उसी को कन्वेंशन बोलते हैं. तुम्हारी ट्रीटी ही बन रही है, सब जगह पास हो रही है, वो जो सब लोग उसको एग्री करते हैं फिर वो एक डेट के बाद इन्फोर्स होती है. उसमें कुछ होता है ना कि कितने परसेंटेज ऑफ कंट्री ने साइन करने के बाद ही वो एप्लीकेबल होगा? करेंगे उसको, करेंगे वो, करते हैं. ओके वो जब मैं पर्टिकुलर कन्वेंशन को एक उठाऊंगा एक एग्जांपल के तौर पे तब मैं उसमें दिखा दूंगा कैसे होता है. ओके यहां तक आइडियोलॉजी क्लियर है? सी दिस क्लास इज ऑल अबाउट अंडरस्टैंडिंग द आइडियोलॉजी, हाउ द थिंग्स आर रिलेटेड और कहां से कहीं सोर्स हो रहा है या कहां से आ रहा है, क्यों कर रहे हैं, एंड what are we exactly following? That is something known as IMO instruments. Instruments of IMO. Okay. We are only trying to understand what we are supposed to do in function 3. So,
इसमें आपका सब आ गया ना, सोलास मार्पोल जितने भी कोड आए हो, आपका आईएसपीएस आईएसएम करेक्ट, पोलर कोड, व्हाटएवर इज कमिंग अंडर एनी कन्वेंशन विल बी पार्ट ऑफ योर फंक्शन थ्री सिलेबस. सो मेनली शशि एंड अमय फर्स्टली विल गो विद एवरी सेक्शन ऑफ कोर्स, एंड उसके साथ साथ गाइस अदर गाइस आल्सो उसके सोलास रिक्वायरमेंट्स या पार्कोल पैरेलल रिक्वायरमेंट्स क्या है हम लोग पैरेलल ही करते जाएंगे, सो दैट बाय द एंड ऑफ द कोर्स वी फिनिश ऑल द सोलास रेगुलेशंस एंड चैप्टर्स. ठीक है, बाय एंड ऑफ द कोर्स यू शुड बी फेमिलियर विद ऑल द सोलास चैप्टर्स. ठीक है, एंड ऑफ कोर्स उसके बीच बीच के क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, रेगुलेशन है, कौन सा एटलीस्ट कोड कौन से चैप्टर के अंडर कहाँ पे आता है वो तुमको मालूम होना चाहिए. That we'll do parallelly. ठीक है? So इसी के function three में NSTP certification भी हम लोग cover करेंगे. हाँ हाँ. ठीक है? चलो that I'll discuss, I'll explain tomorrow. Slightly उसपे discussion होगा certification. ठीक है? चलो guys, thank you. That will be all for today.